वक्त तकरीबन असर की अज़ानें हो चुकी हैं, आधा घंटा हो गया। तो ये देखें ऐसा लग रहा है कि जैसे रात हो चुकी है, इतनी ज़्यादा घटा चढ़ी हुई है, बहुत ज़्यादा बादल बने हुए हैं, इतनी लगता है कि बारिश आएगी, आंधी आएगी। तो वो देखें जैसे तूफ़ान आना शुरू हो गया, बहुत ज़्यादा तूफ़ान आना शुरू हो गया। और यहाँ पर आया फातमा गाइड आ चुकी है, तो हम चलते हैं अंदर। चलो काका अंदर चलो। वो देखो वो तूफ़ान आ गया। आज हमने ये मंगवाई है तंदूरी, और इसको भी मैंने जला दिया, आग लगा दी। मैंने कहा चलो जो थोड़ी बहुत रहेगी वो पक जाएगी। और ऊपर से इतना तूफान और बादल आ गए हैं, बारिश होने के बहुत ज़्यादा मौसम बन गया है। और लो जी लाइट भी चली गई है, और मैं यहाँ पर सालन बनाने के लिए चीज़ें भी यहाँ पर रख के बैठी हुई हूँ। सब्ज़ी बनाने लगी थी मैं, तो एकदम से इतना ज़्यादा तूफान शुरू हो गया। तो अब मैं सोच रही हूँ इसको अंदर दूसरे किचन में ले जाती हूँ। चलें जी, अभी ये सारी चीज़ें अंदर ले चलते हैं वापस।